उद वलाओ युक्ति हिल हिताब वल जूद इज कुल्लो मुहतिन मुंतकसुन सवा व कुल्लो माउनिन मजमूमुन माफलाओ والمنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي والأبتحي التخامي السيد البدي والسراج المضي والكوكب الدري صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرز المدينة العبد المؤيد والرسول المصدق المصطفى الأمجد والمحمود الأحمد سيدنا وسيد الكونين جد الحسن والحسين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد قال الله تبارك وتعالى في كتابه القرآن وخطابه الرحمن وقوله الحق وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان صلوات اللهم صل على محمد قرآن مجید میں ارشاد باری ہو رہا ہے کہ تم اپنے لیے اپنے بھائیوں کے لیے اپنے ایمانی بھائی بہنوں کے لیے اس طرح دعا مانگا کرو اے پروردگار تو ہمیں بھی بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی بخش دے جو ایمان میں ہم سے سبقت لے گئے اور ہم سے پہلے ایمان لے آئے بسم اللہ بسم اللہ یہ دعائے مغفرت اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے کرنا اس کی بڑی تاکید ہے میں آج کے موضوع کو اس لیے بھی کہ ہر دفعہ جب آپ یہاں کہیں کسی مجلس میں کہیں جاتے ہیں اکٹھے بیٹھتے ہیں تو آپ کو یہ احساس ہوتا ہے کہ اس فرش عزا پر چند سال پہلے کچھ اور لوگ ہوا کرتے تھے جو اب نہیں ہیں تو یہ دنیا سے چلے گئے اور کچھ ایسے ہیں جو آج ہیں اور کچھ پتہ نہیں اللہ سب کو سلامت رکھے ہماری دعا تو سلامتی کی ہے مگر یہ بھی طے شدہ ہے کہ جب احمد مرسل نہ رہے کون رہے تو جانا تو سب نے ہے تو جب سب نے جانا ہے تو دعا مغفرت کے کچھ آداب بتائے میں اسی سے آغاز کر رہا ہوں گفتگو کا اور انشاءاللہ آئندہ دو مجلسوں میں بھی اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے موضوع کو آگے بڑھاؤں گا اور اپنی نوکری کا جو فریضہ ہے وہ انجام دوں گا اور اس کے بعد یہاں سے کچھ حضرات کو پتا ہے کچھ کو نہیں پتا تو میں بتا دیتا ہوں یہاں سے میرا سفر نجف کا ہے اور وہاں سے انشاءاللہ نجف سے کربلا کی مشی ہے وہ واک ہے جس کے لیے انبیاء اور اوصیاء جو ہیں وہ سارا سال دعا کرتے ہیں ہم گناہ گار اور آپ کی طرف سے بھی یہاں اس کمیونٹی کے بھی دو تین لوگ جو میرے ساتھ شریک ہیں ہم ہمارے حرم امام علی علیہ السلام کے مہمان ہیں اور جو لوگ یہاں سے شریک ہو رہے ہیں ان سے میری گزارش یہ ہے کہ وہ اپنی کمیونٹی کے ہر ایک فرد سے جتنے لوگوں سے رابطہ کر سکتے ہیں کریں تاکہ ان کی دعائیں ان کی نظر نیاز ان کے لیے ان کی حاجات کو لے کر ان کے باقاعدہ وکیل بن کے ان کی نیابت کرتے ہوئے وہاں حاضر ہوں سبحان اللہ عزیزان گرامی صرف مجھے جو ایک نقطہ بتانا مقصود تھا کہ عام طور پر اس معاشرے میں جس میں اخلاقی برائیاں اتنی بڑھ گئی ہیں کہ خود دعا بھی نماز بھی ذکر مجلس عزا بھی
یعنی غرض کائنات کی کتنی عبادتوں کے مختلف اقسام مختلف نام اور سب کے سب آپ کے اپنے نام و نمود کا شکار ہو گئی۔ لوگ یہ ساری عبادتیں اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کو کوئی ان کا نام اونچا ہو جائے۔ کوئی کتاب لکھ رہا ہے تو اس لیے لکھ رہا ہے کہ میرا نام بلند ہو جائے، کوئی مجلس پڑھ رہا ہے، یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کی اگر دیکھا جائے غور سے، آپ سننے والوں کو اور جو عبادت کے نظر سے اور نیت خلوص کے ساتھ شریک ہیں ان کا تو اثر اور ان کی عبادت اور ان کا ثواب زائل نہیں ہوتا، مگر جو شخص اپنے آپ کو قیادت میں سمجھتے ہوئے کہ میں بہت بڑا کام کر رہا ہوں، وہ اس چیز بہت بڑے میں اپنی ایگو کو لا کے اپنے عمل کو خراب کر بیٹھتا ہے۔ بنیاد یہ ہے کہ فروتنی کو فروغ دیا جائے، بنیاد یہ ہے کہ اخلاص فی سبیل اللہ کو فروغ دیا جائے۔ مسئلہ شریعت کا یہ ہے کہ آپ اپنی نجات کے لیے کام کریں، نجات اخروی کو اپنا بنیادی نصب العین قرار دیں کہ یہ زندگی فقط اس لیے ہے، یہ چند دن جو ملے ہیں جو اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ حیات ظاہری اور حیات دنیا اخروی زندگی کو دوام دینے کے لیے، یہ خود دائم نہیں ہے مگر اس کے اندر ایک خصوصیت اللہ نے رکھی ہے کہ اس میں دوام دینے کی صلاحیت ہے کہ بعد میں ہمیشہ ہم فیہا خالدون۔ اور وہ لوگ دو قسم کے ہیں، یا تو ہمیشہ جہنم میں رہیں گے یا ہمیشہ جنت میں رہیں گے۔ وہ پرمننس ہے، ہمیشگی کی زندگی ہے، وہاں کہیں زندگی کو کوئی بریک نہیں ہے، وہ مسلسل زندگی ہے۔ گویا وہ زندگی اپنے آپ کو خدا کے راستے پر اس طرح کرنا ہے جیسے خدا کہتا ہے کہ جس کو میں زندگی دیتا ہوں اس کو اس طرح زندگی دیتا ہوں کہ جس طرح میں خود زندہ اور دائم ہوں ان کو بھی زندہ اور دائم قرار دے دیتا ہوں۔ ماشاءاللہ، میں کہہ یہ رہا تھا کہ یہ جو گفتگو ہم اتنی کرتے ہیں، ہمیں ایک آداب کچھ بتایا شریعت میں، ہر ایک مقام پر گفتگو کرتے ہوئے گھبرانا ہے۔ مومن دو حالات کے بیچ بیچ میں رہتا ہے، ایک بیم ہے، ایک رجا ہے، ایک امید ہے اور ایک خوف ہے۔ میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا، چیدہ چیدہ کتابوں کو پڑھا، آپ کے پاس آیا، آپ کی خدمت میں اپنی نوکری میں جناب سیدہ کائنات کی نوکری میں بیٹھ کے ڈرتے ڈرتے کچھ بیان کیا۔ اس بیان کا مقصد کیا ہے کہ آپ کی روح بھی والیدہ ہو اور جو انسپریشن آپ کو اور مجھے ملے وہ ہماری اخروی زندگی کو دوام دینے کا سبب بن جائے، یہی مقصد ہے نا۔ اگر ہم نے اس میں کہیں بھی ڈنڈی ماری تو ہم جو بھی اس حوالے سے کسی نے سوچا کہ بہت زیادہ خرچہ کر رہا ہے یا دیگیں پکوا رہا ہے یا نیازیں بہت اچھی دے رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے کہ میں نے بڑا کام کر دیا، وہ کام اس نے کچھ نہیں کیا ہے۔ حقیقت تو یہ کہ اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے اگر تم سے کوئی نیک کام سرزد ہو جاتا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرو کہ اس نے تمہیں توفیق دی کہ تم نے یہ کام کیا۔ یعنی نیکی توفیق الہی کے بغیر ممکن نہیں ہے، بلکہ یہاں تک کہا گیا ایک حدیث مبارک میں آیا کہ اگر کبھی برائی کرنے کے لیے اسباب مہیا نہ ہو، کچھ دو قسم کے برے ہوتے ہیں نا، ایک اسباب کو استعمال کرتے ہیں، ایک ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو اسباب موجود ہوں اس کے باوجود برائی نہیں کرتے، ان کا صلہ یقیناً ان کا بہت بڑا ہے۔ کچھ ایسے ہیں جن کے پاس اسباب ہی نہیں ہے، پیغمبر فرماتے ہیں اگر اسباب نہیں ملے تو اس بات کا شکر ادا کرو کہ برائی کرنے کا سبب تمہارے ہاتھ نہیں آیا، تم پھر بھی بچے رہے۔ اچھا، اب یہ جو مغفرت کی دعا ہے کہ کسی کے لیے دعائے مغفرت، میں نے کئی جگہوں پہ دیکھا ہے، اپنی آبزرویشن ہے، اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے اور آپ سب کو کے درجات کو بلند فرما دے، لیکن دیکھا یہ کہ عام طور پر کئی کئی جگہوں پر یہ ہم سب نے بہت ساری چیزیں خود ہی پال رکھی ہیں، ہم عالم کا بیڑا بھی خود ہی غرق کرتے ہیں، ہاتھ چوم چوم کے، وہ مطلب ہے آگے پیچھے دو چار ادھر سے مل گئے انہوں نے سمجھا وہ یہ چلتا پھرتا جنت کا منادی ہے، پھر رہا ہے ہمیں ساتھ لے کے چلا جائے۔ ہر ایک شخص کو اپنی قبر میں سونا ہے بھائی، یہ پتہ نہیں وہ خود بھی بخشا جائے گا کہ نہیں بخشا جائے گا، اس کا کام ضرور لگا ہوا ہے۔ آپ حسن زن مومن کے لیے ضرور رکھ سکتے ہیں، رکھنا چاہیے، اپنے عالم کے لیے رکھنا چاہیے، مومن کے لیے بھی رکھنا چاہیے۔ مومن کی حرمت کو اللہ کے پیغمبر نے کعبے کی عظمت سے زیادہ بڑا قرار دیا، معمولی بات نہیں ہے، لیکن یہ ذہن میں رہنا چاہیے کہ اس ہر مقام پر امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، نوف بکالی کہتے ہیں میں نے مولا کو اس حالت میں روتے ہوئے پایا اور سجدوں میں گڑگڑاتے ہوئے پایا کہ اے اللہ میری مغفرت کا سوال ہے، تو میری مغفرت فرما دے، ابو طالب کے بیٹے کو بخش دینا۔
قیامت کے دن اس کا لمبا حساب نہ لینا. نوح کہتے ہیں میں دل میں سوچتا تھا کہ میرے مولا مشکل کشا جیسا معصوم جس نے کبھی زندگی میں کوئی خطا سرزد نہیں کی, اگر وہ اللہ کے سامنے اس طرح تڑپ تڑپ کے دعا کرتا ہے تو میری کیا حالت ہے. یہی حقیقت عمر یہ ہے کہ انہوں نے ہمیں جو درس دیا ہمارے سامنے, جو آئیے ہم بہت دفعہ وہ باتیں کرتے ہیں اور یقیناً ان کی مدح اور ان کا حسن اور ان کی جو خوبصورت ان کے فضائل ہیں وہ ہمارے ایمان کو دگنا تگنا بلکہ کئی گنا کر دیتے ہیں, اور وہ اسی لیے ہیں کہ ان کا ذکر کیا جائے, ان کے فضائل ہمارے عادات اور ہمارے خصائل کو سنوارنے میں استعمال ہو. لیکن ہم صرف یا علی تو کہتے ہیں, مولا کے ساتھ تمسک بھی کرتے ہیں, پھر عمل کی دنیا میں بالکل بیکار. حتیٰ کہ میں یہ بتا رہا تھا کہ جب ساتھ چلتے ہیں نا, ابھی اللہ تعالیٰ ہر ایک کو شفا دے, چلے میں اپنا ہی کروں گا. معصوم عابدی صاحب بیمار ہیں, آپ نے کہا کہ چلیے ذرا مل کے آتے ہیں, آپ نے کہا کہ مولانا صاحب چلتے ہیں ذرا, عابدی صاحب بڑے خطیب ہیں ہمارے, ذاکر ہیں اہل بیت کے, تو ذرا بیمار ہو گئے ہیں تو طبیعت. انہوں نے کہا ہاں چلتے ہیں. انہوں نے کہا اس کو بھی بلا لو, اس کو بلا لو. پانچ سات آدمی اکٹھے ہوئے, گاڑیاں بھر کے گئے. انہوں نے کہا جی ہم کہاں جا رہے ہیں, ہم آپ کے لیے, مولانا کے لیے, مولانا معصوم عابدی کے لیے دعا کرنے جا رہے ہیں. اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہ دعا کا یہ انداز, یہ سوچنا بھی بذات خود غلط ہے. پیغمبر کا فرمان بتاتا ہوں, پیغمبر کا فرمان, جس مریض کو دعا کرنے کے لیے جا رہے ہو یاد رکھو, جب اس کو دیکھو اس مریض کے پاس جاؤ تو پہلا کام کیا ہونا چاہیے, سلام دعا کے بعد کہو کہ ہم آپ کے پاس آئے ہیں, آپ ہمارے لیے دعا کریں, ہمارے لیے دعا کریں. آپ کے ذہن میں یہ تکبر, یہ ذہن نہیں ہونے, ہم کسی کے لیے دعا کرنے جا رہے ہیں, بھلا وہ تو ہماری بات سننے ہیں, اس نے سننی ہے تو ہم دعا کریں. نہیں, دعا کا مقصد کیا, صلوات پڑھ دیں تو پھر اللہ محمد محمد علیہ السلام صلوات. جو درود پڑھ رہے ہیں نا, یہ بھی میں آپ کی گزارش کرتا چلوں کہ پورے قرآن کو پڑھ جائیے, نماز کی پورا جو آپ بار بار پڑھتے ہیں, کسی بھی مسلک سے آپ کا تعلق, تو نماز میں دعائیں صرف دو واجب ہیں, باقی جتنی دعائیں ہیں سب مستحب ہیں. دو دعائیں واجب ہیں, بسم اللہ. اور وہ دو دعائیں جو واجب ہیں ان میں ایک دعا اہدنا الصراط المستقیم, صراط مستقیم کی ہدایت کر دے اور ہدایت فرما دے یا ہدایت پر قائم رکھ, جو اللہ نے دی ہوئی کسی کو, جس کو نہیں دی ہے وہ اہدنا الصراط المستقیم کا ترجمہ کرتا ہے کہ ہمیں ہدایت دے دے. تو جس کو دے چکا ہے اس کا ترجمہ ہونا چاہیے اس پر برقرار رکھ. تو ہم دعا کرتے رہتے ہیں پروردگار ہمیں اس ہدایت کے راستے پر برقرار رکھنا, یہ دعائیں واجب دعاؤں میں سے. دوسری دعا واجب جو ہے وہ درود محمد والے محمد پر ہے, اللہ چلیے. یہ اسی دعا کے عنوان سے آپ درود پڑھ رہے تھے, ماشاءاللہ آواز بھی واپس آ گئی مائک کے اندر, اور ابھی تھوڑا سا آج میرا پہلا دن بھی ہے, ابھی چند گھنٹے چند منٹ پہلے میں جہاز کی ہوں ہوں اور اس کے شور و غل سے نکل کے آپ کے پاس آیا ہوں, تو لیکن آپ نے مجھے احساس نہیں ہونے دیا ہے الحمدللہ. آپ کے چہروں کی بشاشت جو ہے وہ میرے بیان کو اور میرے ذکر کو یقیناً بہت پرجوش بنا رہی ہے. آپ ایک مرتبہ پھر بلند آواز سے دعا. تو یہ آپ کو علماء اور عرفاء نے پہلے بھی بتایا ہوگا, پھر سے ذہن نشین کر لیجئے کہ قرآنی اعتبار سے صرف دو دعائیں واجب ہیں, باقی جتنی دعائیں ہیں سب مستحب ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم, اور یہ دونوں دعائیں آپ گھر پہ جا کے فیصلہ کیجئے گا, اور جہاں جہاں مسلمان میری آواز سن رہا ہے وہ خود فیصلہ کر لے کہ ان دو دعاؤں کو جو واجب ہیں ان کا آپس کا تعلق بھی ایسا ہے کہ وہ باہم یکدگر ہے. وہی محمد و آل محمد ہیں جو صراط مستقیم ہیں, اور وہی ہے جن پر درود میں بھیجو تو صراط مستقیم نہیں مل سکتا. تو میں گزارش کر رہا تھا کہ دعائے مغفرت جو ہے, جو سنت پیغمبر ہے, سنت انبیاء ہے کہ مغفرت کی دعا کرنی ہے, دعا کے عنوان سے اس تکبر میں کوئی نہ سمجھے کہ ہم کسی کے لیے دعا کرنے جائیں,
या किसी के पास कोई जाता है तो ये समझते हुए जाता है, ये थोड़ा सा और भी दकीक और सेंसिटिव जुमला है जो बता रहा हूँ, जो इश्तहारात अखबारों में छपे होते हैं कि हमसे दुआ मंगवा लो, जो कायनात का काम है हो जाएगा, शादी रुकी भी वो हो जाएगी, औलाद नहीं मिलती औलाद मिल जाएगी। आप अगर इस ये सोच कर उसके पास गए तो फिर आपने क्या किया, बिल्कुल जली शिर्क है, आप मुशरिक होके जा रहे हैं। दुआ हर अल्लाह ने हर एक की दुआ की इस्तजाबत की गारंटी दी है, ऐसे ऐसे बंदों की दुआओं को इस मुस्तजाब करता है। मूसा को कहा कि एक शख्स ऐसा है जो इसको शहर से निकाल दो, इसने माँ बाप के साथ बदतमीजी की है, इसको शहर से निकाल दिया जाए। और मूसा ने सब लोगों को कम्युनिटी का जोर इस्तेमाल किया, गए उसको कहा कि भाई तुम्हारी वजह से अल्लाह की रहमत इस कम्युनिटी पर नहीं आ रही है, तुम यहां से निकल जाओ। वो निकल गया, जब वो पहाड़ों पे चला गया रोता रहा परवरदिगार तूने मुझे माँ और बाप के साये से, मैंने बदतमीजी की अपने नफ्स पर जुल्म किया, मुझे तूने हटा दिया, मगर मेरी एक दुआ है परवरदिगार कि तू मुझे अपनी रहमत से मायूस न करना, अपनी रहमत से मायूस न कर। तो मूसा कुछ दिनों तक तो सुकून रहा और वो शख्स चला गया। कुछ दिनों के बाद उसकी जब उसकी दुआ कबूल हुई, दुआ कबूल होते ही अल्लाह ने उसके लिए मौत को रहमत बना के भेज दिया। मौत भी रहमत का एक अंदाज है अगर मोमिन के लिए हो, मोमिन के लिए हो। हयात भी अल्लाह की रहमत है अगर मोमिन के लिए, तो जिंदगी का हर एक दिन आपकी पेचीदगी और आपकी गुनाहों की कसाफत में इजाफा कर रहा है, तो आप तो अपने आप को और ज्यादा, जिस तरह से अगर आपको जनाब ज़ैनब का वो खुतबा याद हो जो आपने फरमाया था कि ऐ यज़ीद ए माविया के बेटे, फासिकों की औलाद, तुम समझते हो कि तुमने हुसैन को मार के बड़ा मार्का कर लिया है। अल्लाह कुरान में कह रहा है कि हमने इन जालिमों को फकत चंद रोज की मोहलत दी है ताकि अपने गुनाहों में इजाफा कर ले, और फिर जब हम उनको जकड़ेंगे अपने अजाब में तो फिर ये ना कह सकें कि हमसे इंसाफ नहीं किया गया। ये अंदाज है जनाब ज़ैनब फरमा रही है अली की गैर मुअल्लिमा बेटी कुरान मजीद की तफसीर कर रही है दरबार यज़ीद में। बहरहाल जुमला आ गया, मैं आपसे कह ही रहा था आप ये समझ के नहीं जा सकते कि कोई अल्लाह का ठेकेदार बैठा हुआ है कि जो आपके लिए कहेगा। आप यकीनन जो लोग नेक हैं, जो लोग ज्यादा देर आमाल करते हैं, इसमें भी कोई शक नहीं है, जो मातमदारी करते हैं, मातमदारों का पसीना बजात खुद जब मौला हुसैन के गम में कोई मातमदारी कर रहा होता है, उस पसीने और उस आंसुओं को जो गिरते हैं उनका मकाम रुमाले जनाबे जहरा है, उसकी मकाम बहुत बुलंद है। खुलूस के साथ होना चाहिए, बे शर्त हा व शुरूत हा व बेहक़, यानी इरफान गमे हुसैन हो, आरिफन बे इमाम, अपने इमाम का आरिफ होते हुए उसने यह अमल किया, फिर उसके अमल की इतनी ही बड़ी अहमियत। मगर इरफान आरिफ होना जरूरी है, अगर आरिफ हो तो खैर। मैं अब उस तरफ अभी जाना नहीं चाहता, मैं आपको समझाना ये चाह रहा हूँ कि ये मगफरत की दुआ के लिए भी अगर किसी के जहन में ये ज़ोम आया या ख्याल आया कि मैं दुआ करूंगा तो पूरी हो जाएगी, ये ख्याल सही नहीं है आपके लिए, ये ख्याल सही नहीं है। आपने कहा कि मैं इस शख्स के पास जा रहा हूँ और फिर अगर और वो शख्स अगर आपने नियत गए और उस बेचारे ने रो के दुआ की और आपके लिए दुआ अपने लिए की, उसका फरीजा था उसने पूरा किया, अगर वो कहे कि मैं दुआ करूंगा मगर इतने पैसे भी दे दूं, तो फिर मेरे साथियों मेरे भाइयों जरा डर डर के कहना पड़ता है, मगर आप भी मलून हुए और वो भी मलून हुआ, और कयामत के दिन दोनों के दोनों वहां पर किला हुआ फिर दोनों के दोनों जन्नत जन्नत की तरफ नहीं जहन्नुम की तरफ धकेले जाएंगे, और एक दूसरे को इल्जाम देते होंगे कि उसने मुझे बहकाया उसने मुझे बहकाया, लेकिन जिम्मेदारी हर उस शख्स की अपनी अपनी, जिसने बहकाया जो बहक गया, दोनों की अपनी अपनी जिम्मेदारी अपने। इसीलिए अल्लाह ने ये आपके ऊपर फरीजा अंजाम दिया, जितनी आपकी अकल है जितनी आपके अंदर मारिफत आ सकती है उसके मुताबिक अमल किया जाए। मेरी गुजारिश में फिर एक मरतबा आदाब दुआ की तरफ बढ़ के गुजारिश करना चाहता हूँ कि वो शख्स जिसका जिक्र कर रहा था हजरत मूसा का, कई कई जगहों पर मुझे अपनी इस खामी का एतराज़ है कि फ्लो में इधर से उधर चला जाता हूँ तो वो वाकया रह जाता है, बाद में नकवी भाई मुझे कहते हैं वो वाकया तो आपने पूरा नहीं किया था, तो वो वाकया मैं पूरा करता चलूँ कि वो हजरत मूसा को हुक्म हुआ मूसा फला शख्स पर फला जबल पर फला पहाड़ पर एक शख्स मर गया, वो हमारा मुकर्रब बारगाह था, और मूसा फौरन जाओ उसका जनाजे का एहतमाम करो। अब जो मूसा आते हैं वहां देखते हैं ये तो वही शख्स है जिसको चंद दिन पहले यहां से शहर से निकाला गया था, निकाल दिया गया था,
तो ये क्या अचानक हुआ? कहते मौला, अरे आकाए कायनात के पालने वाले, तूने तो मुझे हुक्म दिया था इसको शहर से बाहर निकाल दो, ये इतना बड़ा मनूस है कि इसने माँ बाप के साथ गुस्ताखी की है, तो और आज मुझे जनाजे का हुक्म का। हाँ वो दिन और था, और फिर बाद में जो उसने खिजालत पेश की और शर्मिंदगी का मुजाहरा किया और हमसे दुआ की, तो हमने उसे बख्श दिया, हमने मौत उस पर रहमत बना के भेजी। अब तो जो हमारे पास आ रहा है वो साहिब ईमान हो के आ रहा है, उसके तमाम उसकी तमाम खताओं को हम मगफरत। किसी शख्स को, ये पैगंबर को भी, हजरत मूसा को खास तौर पर इसलिए ज्यादा मालूफ है कुतुब इलाही में, तो उनको बार बार इस तरह की हिदायतें की गई हैं ताकि वो हिदायतें हम तक पहुंचे, हमें पता चलता रहे कि ये किस तरह से होता है। अब ये माफ हो गया, इसलिए आप किसी गुनाहगार से भी दुआ के लिए कह सकते हैं दुआ। कोई गुनाहगार भी करे तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसको कोई मुफ्ती या मुज्तहिद या सूफी या बुजुर्ग होना चाहिए, कोई आमिल होना चाहिए, ऐसा नहीं है। दुआ किसी की भी कबूल हो सकती है, शर्त यह है अम्मई युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआहु फयक्शिफु सुऊ। जब वो अपने दिल से दुआ मांगे और उसका कनेक्शन अल्लाह से हो जाए, तो मुस्तर इमाम फरमाते वो है साहिब इस्तरार, आलम इस्तरार में वो शख्स है जो अल्लाह के सिवा तमाम राबतों को तोड़ दे। बस अब मेरा कोई काम मेरा भला कर सकता है तो अल्लाह ही कर सकता है, और अल्लाह कहता है फिर उसके लिए अलैहिस्सल्लाहु काफिन बियब्दो, क्या अल्लाह अपने बंदे के लिए काफी नहीं? वमई यतवक्कल अल्लाह फहुवा हस्बु। कुरान मजीद में पढ़ के आगे फिर बताया आपको, सुन लीजिए गौर से, कि जो अल्लाह पर तवक्कल करेगा अल्लाह उसके लिए काफी है। अल्लाह हर किसी के लिए काफी नहीं है। मेरा जुमला मुश्किल होगा कुछ लोगों को समझना, मगर मैं अपने पूरे कॉन्टेक्स्ट में उसकी पूरी बैकग्राउंड में समझाना चाहता हूँ। वो तो कायनात का मालिक है, मगर वो कहता है मैं किफायत सिर्फ उसकी करूंगा जो मुझ पे तवक्कल करेगा। वाह वाह। और मैं और आप मार ही नहीं खाते हैं कि वैसे तो मुंह पर हर वक्त अल्लाहू अल्लाहू की सदाएं हैं, मगर दिल में तवक्कल नहीं है, भरोसा नहीं है। अगर उस पर भरोसा हो तो हम गैरुल्लाह की तरफ न जाए, जहां उसने कहा है जाने को वहां जाए, फकत वहां जाए जहां जाने को कहा है। तो अल्लाह की जो दुआओं की इस्तजाबत है उसमें पैगंबर को इरशाद होता है कि जब मगफरत की दुआएं लोग करना चाहें तो आए पैगंबर इनको बताओ पहले अपनी मगफरत की दुआ करें, इससे पहले कि लोगों को कहते हैं। और पैगंबर को कुरान ने कहा कहो रब्बनाग़फिरली, ऐ परवरदिगार मेरी मगफरत फरमा दे। कहीं कोई पैगंबर भी इस बात की खता ना कर बैठे, हालांकि साहिब खता नहीं है, मासूम है, तमाम पैगंबर हमारे नजदीक मासूम है, लेकिन ये ज़हन में रखिएगा कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम से एक तर्क औला हुआ है, एक खता दिखाई है, उस खता को गुनाह तो नहीं कह सकते, मगर पूरी कायनात को ये बताने के लिए कि अगर पैगंबर भी हो और गैज़ो गज़ब और गुस्से के आलम में कोई जुमला ऐसा कह दे जो अल्लाह की मशीयत के मुताबिक ना हो तो उसकी भी पकड़ हो सकती है, और वो पकड़ हुई। और फिर कुरान ने उसको अपने पूरा वाकया बताया, वज़न्नू ने इस ज़हवा मुगाज़बन फज़न्ना अन लन नक़दिर अलैह फनादा फिज़्ज़ुलुमात अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन फस्तजबना लहू वनज़्जैनाहु मिनल ग़म मक़दा लिकुनजिल मोमिनीन। और जब उसने ये कहा कि ऐ परवरदिगार तू पाको काफीज़ा है, गलती मुझसे हुई है, मैं ही जालिमों में से हूं, तो फिर हमने फस्तजबना लहू, हमने उसकी आवाज को सुना, उसको जवाब दिया, उसकी दुआ को कबूल किया, और हम अपने मोमिन बंदों को अल्लाह ने यह भी बता दिया कि यूनुस किसी मंजिल पर अपने मंजिल ईमान से नहीं गिरे, किसी मकाम पर ईमान को नहीं खोया है। तो कहते हैं हम अपने नेक बंदों को जो साहिब ईमान है इसी तरह बचा लिया करते हैं। तो पैगंबर भी अगर दुआ करे तो इनकसारी के साथ दुआ करे, पहले अपने गुनाह की, जो गुनाह करता भी नहीं है, मगर वो भी उसने मिसाल बनानी है ना, गुनहगारों के सामने मिसाल बन रही है, तो पहले कहे अल्लाह मेरे गुनाह को वग़फ़िरली वले वालिदैया, और फिर उसके बाद अपने वालिदैन की दुआ मग़फ़िरत, वालिदैन को सबसे पहले खुद फिर वालिदैन। वल्लज़ीना सबकूना बिल ईमान, और वो लोग जो ईमान लाए और हमसे पहले ईमान ला के चल दिए, जो चले गए साहिब ईमान जिस दुनिया से रुखसत, उनके लिए दुआ की है। मोमिनीन वल मोमिनात, और जितने लोग हैं जिंदा हो या मुर्दा, वो मोमिन है और अगर
मोमिनात हैं उन सब के लिए दुआ करें। तो दुआ दर्जा ब दर्जा इस अंदाज में, सबसे पहले अगर आपने ये समझे कि पहले मैं मोमिनीन के लिए दुआ कर रहा हूं तो आप ये समझते हैं कि मैं तो मुबर्रा हूं दुआ से, ना मुझे मगफरत की जरूरत है, ना मैं अल्लाह का बड़ा चुना हुआ आदमी हूं। तो कुदरत बताना चाह रही है कि मेरे इंतहाई बुजुर्ग तरीन बरगुजीदा तरीन बंदे जो हैं वो खुद भी सबसे पहले अपनी मगफरत की दुआ करते हैं, फिर वालिदैन की मगफरत की दुआ करते हैं, फिर मोमिनों मोमिनात की मगफरत की दुआ करते हैं, फिर उन सब आने वालों की जो आपके घर में आए, ये मेहमान है आपके और मैं उनमें से एक हूँ, लिहाजा आपकी जो पजीराई है आपकी वो बड़ी मेहरबानी है आपकी, आप मैं पजीराई कर रहे हैं सुन रहे हैं। दो जहां का फरमान तो ये है कि अगर कोई आलिम जो आपको हक की बातें बताता हो, जो जिसके जरिए से आपको ईमान और रूहानियत हासिल होती हो, जो तकर्रुबे इलाही का सबब हो, वो 70 कोस यानी 210 मील के फासले पे हो और वहां आपको पुराने जमाने की सवारियों पे चढ़ के जाना पड़े या पैदल भी जाना पड़े, तो जाइए उसके साथ बैठिए उसकी सोहबत से, क्योंकि आपने फरमाया तुमने देखा नहीं कि यूनुस के जमाने में, हजरत यूनुस का जिक्र चल रहा है ना, तो चलिए उस थोड़ा सा और आगे बढ़ा लेते हैं, क्या हुआ था, दो आदमी सिर्फ मुसलमान हुए थे, सिर्फ दो आदमी, और एक एक इबादत गुजार था, दूसरा आलिम था। तो हमारी जो कससुल अंबिया में मासूमीन की रिवायात है वो बताती है कि एक आबिद था दूसरा आलिम था, और वो दोनों मुसलमान थे, मगर दोनों एक की कैफियत ज्यादा ये थी कि वो इबादत गुजार था, दूसरा ये था कि वो आलिम था। आलिम और आबिद में फर्क बताया गया, आबिद अपनी निजात के तरीके ढूंढता है, इबादत कर करके अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है, अपने जोहद व तकवा को बेहतर करने की कोशिश करता है, जबकि आलिम जिसके साथ एक साथ गुजारना 12,000 कुरान खत्म करने के बराबर है, एक घंटा गुजारना उसका काम क्यों, उसके दर्जा उसका क्या, क्या वो इबादत गुजार नहीं है, वो इबादत भी करता है मगर अपने इल्म की बुनियाद पर, अपने लिए भी राह निजात और अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए, पूरी उम्मत के लिए भी निजात का रास्ता। आप में से कुछ लोग जिन्होंने वाकया नहीं सुना होगा वो सोच रहे होंगे कि ये आलिम और जो आबिद थे इनके दरमियान क्या फर्क था। तो आबिद का फर्क ये था कि जो इबादत करते रहते थे मुसलसल, लोग उनके पास आए जब हजरत यूनुस चल दिए, तो ये आपको फिर वो आयात का बैकग्राउंड पूरा समझ में आ जाएगा कि वो ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन क्यों कहा गया, और पैगंबर अलैहिस्सलाम ने इसको इतनी खूबसूरत दुआ करार दिया है कि मुतअद्दिद बार उम्मत को हिदायत की है कि जब कभी किसी मुश्किल में दुश्वार हो तो इसका विर्द करो, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। क्यों करो, क्योंकि ये जो विर्द है इसके साथ अल्लाह का वादा है और उसका वादा कभी झूठा नहीं होता। फस्तजबना लहु, कुरान कह रहा है कि हमने जब ये जुमला कहा ना, अगर ये जुमला न कहते यूनुस, कुरान कह रहा है अगर ये जुमला न कहते यूनुस, हम कयामत तक उनको मछली के पेट में रख दे, निकालते ही मछली के पेट में। ये जुमला कितना है, इसलिए पैगंबर हमारे पैगंबर फरमाते हैं यूनुस की दुआ को मत भूलना जब कभी परेशानी में हो, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, फस्तजबना लहु, जब कहा उसने ये कि मैं ज़ालिमों में से हूं, तो अल्लाह ने उसकी दुआ को कबूल कर लिया, और जो दुआ कबूल करेगा तुम्हारी भी, उसका वादा है जो भी ये लफ्ज कहेगा उसकी दुआ कबूल करेगा, इसकी ये अहमियत है। वो आबिद के पास आए, ये जो कहा था कब कहा था अभी मैं आपके सामने बताता हूं, लेकिन वो चले गए, अजाब का वादा लिया, अल्लाह से कहा बहुत दफा मैंने गुजारिश की और तूने आजाब नाजिल नहीं किया, अब तो हद हो गई, अल्लाह ने कहा कल इनको तबाह कर दूंगा, बेफिक्र हो जा मेरे नबी, तुम शहर को छोड़ दो, अब इस पे अजाब आने वाला है। जो बाकी दो आदमियों के पास आए, आबिद जो उनके साथ था, उसने कहा भाई तू भी अपनी इबादत समेट और चल, और क्योंकि यहां इस शहर में अजाब आने वाला है, जहां जहां अजाब आने वाला हो ना, माजूब और वो जगह जो मुअज्जब है, पहले जिन पे अजाब आ गया या जिनमें अब अजाब आने की कोई बात आपके सामने पूरे वसूख से सामने आ जाए, वो वहां से जान छुड़ाना और दूर हटना आप पर वाजिब है। इसीलिए मकामात अजाब जितने भी हैं, लोग उसको म्यूजियम में या खंडरात में उनको बनाते हैं, लेकिन हमारे मासूमी ने फरमाया कि मोमिन को जेब नहीं देता कि मकामात अजाब के करीब जाए, अगर गुजरना है तो इतनी तेजी से गुजर जाओ जहां जहां मकामात इस वक्त दुनिया में है ना, मैं तफसील आपको नहीं बता सकता, लेकिन कहां कहां अजाब आया वो मकामात भी है, लोग देखने भी उनको जाते हैं, और वो मकामात जहां रहमतें नाजिल हुई, मकाम इब्राहिम जहां दुआ कबूल हुई, सफा और मरवा जहां हजरत हाजरा की दुआ कबूल हुई, जहां जहां दुआएं कबूल हुई, बैतुल हुज़्न
जहां जनाब ज़हरा ने गिरिया किया और अल्लाह को याद किया, वो दुआएं जहां जहां कबूल हुई। आज आप और मैं जो बैठे हैं ना, हम भी तो एक दुआ के नतीजे में बैठे हैं ना। ये दुआ जनाब ज़हरा की दुआ है, उस दुआ के नतीजे में बैठे है कि हम अपनी कम इल्मी की बुनियाद पर न समझते हो कि हमारा दर्जा क्या है, मगर हमारे यहां चल के आना बुनियादी तौर पर उसी दुआ की इस्तजाबत का नमूना है, उसका सबूत है, उसका सबूत हक है जो फातिमा जहरा ने दुआ की। अजीजो ये आज सब लोग आए आबिद के पास, अब क्या करें, ये अपना सामान बांध रहे हैं, दोनों रह गए पीछे, हजरत यूनुस चल दिए, बता के चले गए मैं जा रहा हूं, तुम लोग आ जाना, कल अदाब आने वाला है, अल्लाह ने नबी से वादा कर लिया, चले गए। आबिद के पास आए तो आबिद ने कहा कि तुम लोगों ने बड़ी ज्यादती की है, पैगंबर को बहुत तंग किया तुम, और वो यहां से चले गए, अब तो अजाब आने ही वाला है, हर सूरत में आएगा, मैं भी जा रहा हूं। उन्होंने कहा कोई रास्ता बता दो, कोई ऐसी चीज बता दो, कोई सिलसिला बता दो कि हम बच जाएं, अब हम यूनुस को तो ढूंढ नहीं सकते, तो अब तुम ही उनके साथ थे, तो उसने कहा भाई मेरे ख्याल से तो तुम्हारा कोई रास्ता नहीं। उनमें से दो चार बंदे जो तगड़े थे खड़े इकट्ठे हुए, उन्होंने कहा अच्छा रास्ता नहीं है, उन्होंने उनको मारा पीटा वहीं कत्ल किया और चले, तो रास्ता ही नहीं, तुम बताई नहीं। देखिए आबिद ने अपने आप को भी हलाक कर डाला उस नाउमीदी में, जबकि अल्लाह बार बार हर नबी की उम्मत को कह रहा है ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से किसी हालत में मायूस ना होना। मायूसी, डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन इंसान को गुनाह, खुदकुशी की तरफ रागिब कर देती है। आप अपने आप को भी मारने, जो अपने आप को मार सकता है वो दूसरे को भी मार सकता है। लिहाजा आमतौर पर आपने देखा है ज्यादा जो मरने के लिए तैयार होते हैं पहले वो अपनी फैमिली को, दो चार लोगों को मार लेते हैं, फिर अपने आप को मार डालते हैं। ये साथ साथ चलता है, ये हैंड इन हैंड इस तरह से इसका रिलेशनशिप है मारने और मरने का। ये डिप्रेशन, ये तमाम चीजें खा जाती हैं इंसान। दुआ इसका तरीका है, इससे निजात का तरीका है, और वो दुआ भी नहीं बताई आबिद गलती हुई जो, लेकिन हमें एक सबक मिलना था कि आबिद जो अपनी इबादतों में मशगूल था उसको ये पता नहीं था कि दूसरों को मैं कैसे बचाऊं। वहां से जब ये वाकया हो गया, आपको किसी ने कहा कि अब हम चलते हैं आलिम के पास, वो जो दूसरा आदमी है ना वो समझदार है, साहिब हिकमत है, लफ्ज़ क्या है उसके, अल्लाह ने उसको हिकमत अता की है। जिसको हिकमत अता करे तो वो पैगंबर भी ना हो तो पूरी सूरत उसके नाम पे आ जाती है, सूरह लुकमान, हजरत लुकमान पैगंबर नहीं है मगर अल्लाह ने हिकमत अता की। तो हिकमत जिसको अता कर दे तो वो हिकमत किस लिए, पूरी कम्युनिटी को बचाने के लिए हिकमत, हर एक शख्स की निजात के लिए सोचने वाला आलिम। वो आलिम ने से कहा, उनके पास आया, उन्होंने कहा मेरे पास मैंने पैगंबर से ही सुनी है एक बात, वो तुम्हें बता देता हूं, वही तुम्हारा हल है अगर तुम करो। देखो अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए, यूनुस चले गए, तुमने एक नेक आदमी को कत्ल भी कर दिया, उसका खून भी तुम्हारे ऊपर है, लेकिन फिर भी अगर तुम सब लोग इज्तमाई तौर पर तौबा करो। कहा है आलिम अल्लाह के मुकर्रबे बारगाह बंदे क्या करें, कहा तुम सब लोग अपने बच्चों और औरतों समेत छतों पर चढ़ जाओ और जाके दुआएं मांगो और अजाने दो और इस्तगासा करो कि अल्लाह हमें बख्श दे, अल्लाह हमें माफ फरमा दे, इस्तगफार करो। जब इस्तगफार करोगे तो अल्लाह बख्शने वाला है, बख्श। सुभान सुभान, रातों रात पूरी कौम की काया पलट गई आलिम के कहने पर। गए आलिम अभी वही मौजूद है, देख रहे हैं, और जो अजाब के आसार नमूदार हुए थे वो खत्म हो गए, अजाब दूर कर दिया गया। और हजरत यूनुस को जिस बात पर तकलीफ हुई कि अल्लाह ने तकलीफ, देखिए जब अल्लाह वादा करे और वो पूरा ना हो तो ये तकलीफ अगर हो तो ये अगर आपको भी हो जाए, अल्लाह का वादा है किसी और का तो नहीं है, तो वो गुनाह तो नहीं होगा ना, मगर फिर भी वहां उसकी शान में उसके सामने चू ची बजबी नहीं हो सकते, चू चिरा नहीं हो सकते। चाहिए ये था पैगंबर को, जो चाहिए था वो नहीं किया, इसको कहते हैं तर्क औला, जो बेहतर अमल था उसको छोड़ा, जो जरा कम था, लेस इंपॉर्टेंट या लेस सिग्निफिकेंट था वो उसको किया। तो इंपॉर्टेंट जो पैगंबर की शान क्या थी, जो कुछ भी हुआ था उसकी रजा पे राजी रहता, और वो भी इसी तरह कहता जिस तरह कर्बला के मैदान में हुसैन ने कहा था, नज़र ने कदा रही व तस्लीमन ले अमरे, मैं तेरी कदा पे राजी हो गया, तेरे अमर के सामने सर को झुका दिया। नहीं कह सका, इसीलिए उसको कहना पड़ा इन्नी कुंतु मिन ज़ालिमीन, हाँ मुझे समझ में आ गई मैंने ही जुल्म किया, मैं ज़ालिमों में से हूं। फस तजबना लहू व नजैनाहु मिन अल गम में बकता लेकिन उनजिल मोमिनी, आदाब दुआ। बस ये जहन में रखिए, ये जो मंजिलें हैं बड़ी मुश्किल मंजिलें हैं, यहां पर हम बसा औकात अपने इल्म के मुताबिक बातें कर रहे होते हैं कि इमाम ने ये फरमाया, इमाम या अपने हालात के तहत
जिक्र मसाइब और फजाइल को ऐसा बयान करते हैं जो हमारे हमारी कंडीशन हमारे कल्चर के मुताबिक उसकी फहम और उसका इदराक आसान हो जाए। लेकिन याद रखिए, कोई एक लफ्ज अल्लाह की हिकमत के खिलाफ नहीं कहा गया किसी मकाम पर। मासूमीन अलैहिस्सलाम का वतीरा यह है, उनकी सुन्नत यह है कि हर मकाम पर, इसीलिए आप फरमाते हैं एक मकाम पर कहते हैं जनाब अमीर कहते हैं हम चाहें तो पहाड़ों को अगर चलने का हुक्म दें तो वो सैर करते हुए हमारे पास, हम चाहें तो जमीन और आसमान के गुलाबों को मिला दें, जमीन को आसमान की बुलंदियों पर और आसमान को जमीन की बस्तियों पर ले आए, मगर हम ऐसा करते नहीं है क्योंकि हम अल्लाह की मशीयत के पाबंद हैं। जिसने हमें ये इज्जत अदा की है, कायनात की हर चीज हमारे कब्जे कुदरत में दे दी और कायनात की हर शय उसने हमारे लिए बनाई है, हम भला ऐसा कैसे कर सकते हैं कि हम कुछ खुद अपनी मर्जी से करें, हम वो करते हैं जो वो चाहता है। इसलिए हर अमल मासूम का मर्जी खुदा है, हर एक, इसीलिए बहुत दफा वो मर्जी मासूम खुदा। अब एक बच्चा सड़क पर कुचला जाता है और आपको तो, मुझे तो समझ में नहीं आती वो बच्चा क्यों कुचला गया, छोटा सा बच्चा था सड़क में, किसी ने मरना था, किसी ने कसूर किया होगा या किसी बच्चे को ऐसा मर्ज हो गया। आप लोग पूछते हैं कि इस घर में ये इस बच्चे को ये मुसीबत क्यों आ गई। बात ये है कि वो बच्चे की जो मुसीबत है वो आपकी और मेरी समझ से बालातर है, मगर मशीयत इलाही में अल्लाह के इल्म से पोशीदा नहीं है। उसको पता है कि किसको किस इम्तिहान से गुजारना है। अल्लाह का और अल्लाह, मैं ये कह रहा हूं कि अल्लाह का और अल्लाह वालों का कैनवस और है और हमारा कैनवस और है। हम बहुत मुख्तसर मकाम पर देख रहे हैं, बहुत मुख्तसर मकाम पर बड़ी छोटी तस्वीर देख रहे हैं, वहां तस्वीरों का रुख बहुत ज्यादा है। इसीलिए बस एक जुमला कह के आगे बढ़ रहा हूँ। जनाब अमीर से किसी ने पूछा, या अमीर मोमिनीन मेरा बड़ा दिल चाहता है, मैं बार बार ये कहता रहता हूँ, बड़ा जुमला है, बड़ा तारीखी जुमला है, बहुत छोटा सा जुमला, या अमीर मोमिनीन मैंने आपके साथ जिहाद किया, मेरा दिल चाहता है मेरा भाई भी इस जिहाद में शरीक होता। कहा वो साहिब ईमान है, कहा आपकी विला से दिल उसका भरपूर है। तो फरमाया फिर पूछने वाले घबराने की जरूरत नहीं है, यकीन कर ले कि वो इस आलम में भी हमारे साथ जंग में शरीक है। फिर आपने फरमाया जुमला, अगला जुमला कहा वो मेरे और आपके लिए बहुत बड़ी सादत का जरिया बन गया। कहा और ये भी याद रख कि वो नुत्फे जो अभी सुल्ब मादर में नहीं आए, जब कभी आएंगे और साहिब ईमान होंगे तो वो भी अली के साथ इस जिहाद में शरीक होंगे। वाह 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 भाई, वाह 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 भाई, नारे हैदरी अली अली मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद अली मोहम्मद, माशाल्लाह सुभान अल्लाह। तो जनाब मौला कायनात की जात गरामी हक और बातिल में तफरीक का पैमाना है। किसी से मौला से सवाल भी अजीब गरीब होते थे, किसी ने कहा एक दिन जा रहे थे चलते हुए, अभी मैं थोड़ी देर पहले आपको बता रहा था कि जो अजाब के मकामात हैं उनकी मिसालें हमारे अहले सुन्नत अहले तशी सबकी किताबों में मौजूद हैं। पैगंबर एक जगह से गुजर रहे हैं, आपने कहा अपने असहाब से जल्दी जल्दी यहाँ से गुजर जाओ, चले गए या रसूलल्लाह यह आपने जल्दी निकलने का क्यों दिया। कहा ये मैं जब गुजर रहा था मैंने देखा यहाँ किसी पर अजाब हो रहा है, एक शख्स पर अजाब हो रहा था, तो मकाम अजाब पर रुकना उसका तमाशा करना दुरुस्त नहीं, जल्दी निकलो। उसी जो मकाम पर से वापस आ रहे हैं, पूरा वाकया बता दूं, मकाम से वापस आ रहे हैं अब धीमे धीमे गुजर रहे हैं, तो किसी ने पूछा या रसूलल्लाह पहले तो आपने ये कहा था, अब की दफा तो नहीं कहा, क्या अजाब खत्म हो गया। कहा अजाब खत्म हो गया, मुझे हुक्म हुआ कि मैं तुमको बता दूं कि जब इसको अजाब दिया जा रहा था बिल्कुल उसी लम्हे इसका बेटा किसी आलिम के पास पहुंच के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वर्द कर रहा था। ये तो मर चुका है मगर बेटे को तालीम दीन मिल रही थी अल्लाह का नाम जो रहमान और रहीम है, तो अल्लाह कह रहा है मेरे रसूल जब उसके बेटे ने कहा ना कि अल्लाह रहमान और रहीम है तो मुझे अपने मेरी रहमत को जोश आया, खुद मुझे शर्म आ गई। अल्फाज का तर्जमा कर रहा हूँ कि मैं वो जो जिसका बेटा मुझे रहमान और रहीम कहे मैं उसके बाप को किस तरह अजाब हटाया, मैंने अजाब हटा लिया उससे। छोटी छोटी बातें हैं मगर ये बड़ी अहम बातें हैं अजीज़ाने कराने। इसीलिए जो हमारा मेरा कहने का मकसद होता है ना कि आप अपने औलाद के लिए बहुत कुछ करते हैं, करना भी चाहिए। एक बात जो नहीं करनी चाहिए
वो ये है कि आपके घरों को, आपकी जिंदगी को औलाद सेंट्रिक नहीं होना चाहिए। कई घर हैं, मेरा जुमले अगर मेरे साथ साथ चलेंगे आप इंशाल्लाह, बाद में अगर सोचेंगे तो इंशाल्लाह आप इंजॉय करेंगे। अल्लाह ताला का फजल व करम है, मेरी जानिब से मैं सिर्फ उसकी अता है जो आप तक पहुंचा रहा हूं। हुक्म अल्लाह का यह है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, हम अल्लाह की तरफ से आए उसी की तरफ जाना। इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, मेरी जिंदगी मेरी मौत और उससे पहले के जितने काम थे, मेरी नमाज, मेरा रोजा, मेरी हर इबादत की रस्म, तमाम मरासिम इबादत, नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, वो रब्बिल आलमीन जो है उस अल्लाह के लिए। तो आप अपने घरों का जायजा लीजिए, कहीं आपको दिखाई देगा कि बीवी रूलिंग अथॉरिटी है घर में, कहीं शौहर रूलिंग अथॉरिटी है घर में, फोकस है, अजाब लाए तो वही लाए, खुशी लेके आए तो वही लेके आए, कहीं औलाद डिक्टेट कर रही है कि घर में क्या होना चाहिए, किसकी तस्वीर लगनी चाहिए, कौन सा कमरा फिल्म देखने के लिए होगा, कौन सा कमरा बदमाशी के लिए होगा, कौन सा नेकी के लिए होगा, नमाज भी पढ़ी जाएगी और गलत कार्यां भी होंगी, मगर सबको साथ लेके चलना है। ये वही अंदाज है जो आज आपको बहुत तकलीफ होती है ना, बहुत से मुसलमानों को आप मिलते हैं, अल्लाह उनको राह हिदायत पर इस्तकामत अता फरमा दे, कि जो एक तरफ तो इमाम हुसैन की बुलंद मर्तबे को उसका जिक्र करते हैं, दूसरी तरफ अपने अमल में और अपनी जिंदगी में वो यजीद से भी हाथ में आते हैं और हुसैन को भी सलाम करते हैं, तो देखने की जरूरत है। अगर हम रिजल्ट चाहते हैं तो हमें रिजल्ट देखने हो, क्या करना, क्या करने वाली बात यह है कि आपका घर अल्लाह सेंट्रिक होना चाहिए, सेंटर जो है वो अल्लाह सेंटर हो, गॉड सेंट्रिक हो, औलाद सेंट्रिक नहीं, वाइफ सेंट्रिक नहीं, हस्बैंड सेंट्रिक नहीं, ना वाइफ को यह डर होना चाहिए कि हस्बैंड आज जलाल में आएगा तो पता नहीं क्या हो जाएगा, ना बेटों की बातों को इतना माना जाना चाहिए कि बस जो वो चाहे मैं उनको खुश रखना है, बस हमारी जिंदगी का मकसद ये, आपकी जिंदगी का मकसद आपके बीवी बच्चों और आपके बाप और बेटे और दादा को खुश रखना नहीं है, मकसद हयात अल्लाह को खुश रखना है, इसीलिए गॉड सेंट्रिक होना चाहिए। ना कोई मौलवी, ना कोई सूफी, ना कोई मुर्शिद, ना मुज्तहिद, ये सब के सब मीन है, आपकी इबादतें भी मीन है, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मकाम तकवा पे चले जाओ, अल्लाह के हुजूर पे इस तरह पहुंचो कि उसका खौफ तुम्हारे सरायत हो चुका हो तुम्हारे रगों पे। इसलिए ये जरूरी है मेरे अजीजों, ये मुश्किल काम है मगर इसको सोचने की जरूरत, हमारी जिंदगी अल्लाह अल्लाह सेंटर होना चाहिए। तो बाद लोग कहते हैं ना ये एथनोसेंट्रिक है, कोई कल्चर होते हैं कि जहां एथनिसिटी, कहीं कोई जुबान लिंगो सेंट्रिक है, किसी एक जुबान की बुनियाद पर, जैसे हम लोग यहां आमतौर पर ये जो सेंटर है इस वक्त एक लिहाज से कह सकते हैं हम कि वो लिंगो सेंट्रिक है, कि उर्दू बोलने वाले हजरात यहां तशरीफ लाते हैं, उर्दू में तकरीर होती है, उर्दू के आलिम को पकड़ते हैं, तो मकसद आप कुछ भी हो, किसी तरह के सेंट्रिक हो, मगर बुनियादी मकसद अल्लाह की सेंट्रिक सेंट्रिसिटी, मरकजियत अल्लाह को हासिल होनी चाहिए। अगर वो हासिल है तो फिर जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का वो जुमला मैं आपके सामने पेश करता हूं, बाबा की गोद में खेल रही है और पूछती हैं, बाबा आप अल्लाह से मोहब्बत करते हैं? हां बेटी, तेरा बाप तो अल्लाह से ही मोहब्बत करता है, अल्लाह ही की तो मोहब्बत दीन है, तो आप हमसे मोहब्बत नहीं करते? कहा मैं तुमसे भी मोहब्बत करता हूं। कहा हसन से भी मोहब्बत करते हैं, हुसैन से भी मोहब्बत करते हैं। कहा कि ये सारी मोहब्बतें एक जगह कैसे हो जाती? तो आप फरमाते हैं, बेटी तेरा सवाल मुझे बहुत पसंद आया, मगर याद रख तेरी मोहब्बत, हसन की मोहब्बत, हुसैन की मोहब्बत, ये सारी मोहब्बतें असल में इसका सरचश्मा अल्लाह की मोहब्बत है। ये जितनी मोहब्बतें सब अल्लाह की तरफ जा रहे, क्योंकि जैसे जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया है कि किसको किस तरह से चाहना है, उसको मैं चाहता हूं, मैं पैगंबर को भी चाहता हूं, मैं तुम्हें भी चाहता हूं, मैं इमामैन को भी, हसन और हुसैन को भी चाहता हूं, मैं जनाब जहरा को भी चाहता हूं, ये सारी मोहब्बतें बुनियादी सरचश्मा अल्लाह, और सबकी खुशनुदी, सबकी खुशनुदी का आखिरी दर्जा अल्लाह की खुशनुदी। ये इस तरह से कभी कभी लोग बहुत सारे जिनके दिमागों में तालिबान तालिबान जैसा इस्लाम घुस जाता है ना, तो वो इन चीजों को इस तरह एक्सट्रीमिस्ट तरीके से भी पेश करते हैं कि बस अल्लाह ही अल्लाह है और बाकी कुछ नहीं, बाकी जो कुछ है वो अल्लाह के लिए, किसी को छोड़ नहीं सकते आप,
सारे फराइज आपको पूरे करने, बहसियत हस्बैंड के, बहसियत वाइफ के, बहसियत बेटों के, बहसियत औलाद के, बहसियत बाप के, सब के सब, मगर बुनियादी मकसद अल्लाह की खुशनूदी। वो है जब घर, जिस घर में ये बात सामने हो उसको हम कहेंगे गॉड सेंट्रिक है, अल्लाह उसके सेंटर में है हर जगह। वो उसी को आपके आपके इमाम ने फरमाया कि मोमिन का दिल अल्लाह का घर है, उसका कल्ब अल्लाह का कल्ब नूरे इलाही का मकीन मकीन है, उसका मकान है, उसके मकान में अल्लाह रहता है, गैर अल्लाह नहीं आ सकता, तो बस अल्लाह ही आएगा। अब जो आपको कोई कहता है ना कि ये फिर या अली मदद या रसूलुल्लाह, भाई बात ये है कि जनाब अमीर ने इस सवाल का जवाब चलते चलते दिया था बड़े मुख्तसर अंदाज में, तो किसी ने पूछा था या अली क्या गैर अल्लाह को सजदा हो सकता है, मैंने रिवायत में देखा कि आप घोड़े पर सवार हो रहे थे और सवार होते होते आपने उसका रुख देखा, सवाल सुना, कहा हाँ हो सकता है अगर अल्लाह के हुक्म से हो, गैर अल्लाह को सजदा हो सकता है अगर अल्लाह के हुक्म से हो। बुनियाद क्या है? बुनियाद है अल्लाह की खुशनूदी। अगर उसके हुक्म से हो इससे मोहब्बत करो, अगर वो कहे रसूल की इताअत करो यही दीन है, तो फिर रसूल की इताअत ही दीन कहलाएगा। और जिसकी इताअत दीन हो वो मुजस्सम दीन कहे कि हसन और हुसैन को अपना इमाम मानो, तो फिर उनको इमाम मानना होगा, यही दीन होगा। सुभान अल्लाह भाई, माशाल्लाह। तो जनाब अमीर ने एक मर्तबा कहीं से गुजर रहे थे, दीवार गिरती हुई दिखाई दे रही थी, ये भी बताता चलूं कितना अजीब हसीन अंदाज में मौला बता के गए हैं हम लोगों को, खुदा बंदे आलम हमें तौफीक दे कि हम उससे हिदायत हासिल करते रहें। एक मरतबा दीवार गिर रही थी तो आपने उस दीवार को दूर से हट के तेजी से उसको क्रॉस किया। पहले तो मैं मकाम अजाब बता रहा था ना, अब ये मकाम खतर है, ये खतरे का मकाम है। जहां से निकले किसी शख्स ने आवाज दी, या अमीर अल मोमिनीन अतफर मिन कज़ा अल्लाह, क्या आप अल्लाह की कजा से दूर भाग रहे? मेरे साथ साथ रहिएगा, थोड़ा मुश्किल जरूर है मेरी बातें, मगर इतनी भी मुश्किल नहीं है कि मतलब आप जैसे पढ़े लिखे लोग, समझदार लोग उसको फॉलो ना कर सके। सीधी सीधी बातें हैं, अतफर मिन कज़ा अल्लाह, क्या अल्लाह की जो कजा है वही तो होके रहनी है, तो आप क्यों इधर से हट के यूं रास्ता बना के कर रहे हैं? आपने फरमाया मैं अल्लाह की कजा से फरार हासिल नहीं कर रहा हूं, मगर कजा से कद्र की जानिब जा रहा हूं। मैं अल्लाह की, जो अल्लाह ने कद्र का मुकाम, एक कजा है एक कद्र है, तो अल्लाह ने कुछ चीजें कद्र में भी तो रखी है कि उसने कुछ ताकतें अपने पास और कुछ तुम्हारे पास रखी है, तुम्हें हिकमत दी है, उसके जरिए से जहां बचना है बच के निकल जाओ, तो बच के चलिए, बुरी सोहबत से भी बचिए पैगंबर ने, मकाम अजाब से भी बचिए। और मकाम अगर बुरी सोहबत में भी, फिर वही बात आ जाती है, आप क्यों बचने के लिए कहा कि अगर वहां अजाब आया और आपने अपने बचाव का बंदोबस्त नहीं किया था, तो फिर आप बाद में ये न कहिएगा कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया था, तुमने जो ये किया था कि एक बदकार के साथ सोहबत को अख्तियार किया था। और हमारा पैमाना क्या, हमारा पैमाना सिर्फ बदकारी में शरीक होना नहीं है, जिसने जुल्म किया और जुल्म के अमल में शरीक हुआ वो भी मलून, और जो शरीक नहीं हुआ उसने सुना फकत रजिया कद समिया व रजिया पे, जिसने सुना और उस पर राजी हो गया तो वो भी मलूनों की फहरिस्त में शामिल। और फिर जिसने सुना राजी न भी हुआ मगर कुछ भी न किया मजलूम के लिए, तो इयानत मजलूम न करने पर भी वो मलूनों में शामिल। ये पैमाना है, यादल के पैमाने, इसीलिए हमें अपनी जिंदगियों में अदल को लेकर आना, यही पैमाने। मेरा वक्त भी खत्म हो रहा है, मैं इंशाल्लाह इस जिक्र को आगे बढ़ाता रहूंगा, आज आप लोगों की मेहरबानी से जिक्र यहां इस मंजिल तक आ गया ये। और इसीलिए जब आप देखिए जो लोग ये सवाल करते हैं हमसे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, बहुत बसा औकात तारीख में इस किस्म की चीजें पेश की जाती हैं जो लोगों को कंफ्यूज करने के लिए, बहुत से लोगों का इल्म इतना बुलंद नहीं होता कि वो तारीख पढ़ी भी हो उनको कुछ पता हो, ये तो आपके लिए अल्लाह ने एक चलता हुआ धारा है इल्म, ये मजालिस आजाद जिसमें तरह तरह के उलमा और उरफा आते हैं, अपना अपने
फैज बताते हैं, अपना अपना जो कुछ हासिल किया हुआ आप तक पहुंचाते हैं। आपको बसा औकात बहुत सारी किताबें पढ़ने के बाद जो हासिल हो वो एक मजलिस में मिल जाता है। ये एक फैक्ट है, आप इससे पूरे खुद गवाह हैं इस बात, खुदावंद आलम। तो अब आप ये देखिए कि अगर आपको इल्म मिल रहा है तो उस फैज का शुक्र भी अदा करें, उस यानी इंस्टीट्यूशन को मजबूत करें जितना कर सकते हैं। और खास तौर पर मेरी गुजारिश ये तो हमेशा रहती है हर जगह पर कि जब आपके पास कोई आपकी बात सुनाने वाला दूर दराज से सफर किया है, सफर करके आया है, तो तकरीम ज़ैफ के उनवान से भी आप पर वाजिब हो जाता है, यानी मेहमान की इज्जत के मकाम से कि आप उसके लिए जाएं, उसकी गुफ्तगू को सुने। और उसकी गुफ्तगू की पजीराई वही कि आपकी पजीराई का पैमाना गॉड सेंट्रिक, ये नहीं कि मौलाना किस बात पे खुश हो जाएंगे, कितने नारे लगाने हैं, क्या होने, ये बुनियाद क्या है कि जो बात की गई वो अल्लाह के तकर्रुब का जरिया बनी या नहीं बनी। और अगर आपकी तबीयतों में सिर्फ मैलान पैदा हो गया, इंक्लिनेशन हो गई कि हमें अपने आप को बदलना है, तो आप पूरी तरह से अगर आपने ऐलान न भी किया, सिर्फ मैलान पैदा हुआ, इंक्लिनेशन आई, तो फिर आप हजरत यूनुस के उस ग्रोह में शामिल हो गए जिन्होंने महसूस कर लिया कि कुछ हमारी अपनी खामी है, कुछ हमारी अपनी कमी है। चलिए आप अपनी कमियों को गुनाह न समझिए, तो आप मोमिन हैं तो तर्क औला समझ के ही उसमें तब्दीली कर लीजिए, कुछ देख लीजिए कि आप जो चाहते हैं। पैगंबर अलैहिस्सलाम की जो ड्यूटीज सूरह जुमा में बताई गई वो कामिल तरीन अकमल तरीन ड्यूटीज हैं। हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा। ये चार ड्यूटीज इसमें सामने उलमा ने बताई, मासूमीन ने उसकी तस्दीक की कि पैगंबर क्या करता है, अल्लाह ने उसको पैगंबर को बताया है कि वो आयात की तिलावत करे, यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम, और उनको आयात इसलिए कि आयात का असर हो दिल में तो दिलों के लिए तज़किया नफ्स की सहूलत भी फराहम करे, पाकिजगी का सामान भी करे। फिर उसके बाद किताब के अहकामात को बयान करे, युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और किताब के बाद जो सबसे आखिरी मंजिल है वो किताब से ऊपर की मंजिल है, वो है मंजिल हिकमत, के हिकमत की तालीम दे कि इसकी एप्लीकेशन कहां और कैसे होनी है। एक किताब वो भी है जो कातिल अपने हाथ में क्लाशनकोफ लेके या बड़ी बड़ी गन्स और तोपे लेके कह रहा है कि जो काफिर है उसको मार डालो, क्योंकि कुरान में लिखा हुआ है कि काफिरों को मारना है। तो वो किताब को पढ़ तो रहा है किताब को, मगर सुन्नत रसूल से मिला के हिकमत रिसालत मआब से हिकमत जनाब अमीरुल मोमिनीन से फायदा उठाए बगैर कर रहा है। तो उसको उस हिकमत के साथ सबसे बड़ा दर्जा उस हिकमत का है जिस हिकमत के लिए अल्लाह ने कुरान में हुक्म दिया कि ऐ साहबियों हर वक्त रसूल के पास रहने वालों किसी गलत फहमी में न मुतला हो जाना कि कुरान ज्यादा अहम है, रसूल अगर बुला भी रहे हैं या तुम नमाज पढ़ रहे हो इतनी बड़ी बात, फरमाया तुम हालत नमाज में भी हो, मेरा रसूल तुम्हें बुलाए नमाज तोड़ो उसकी आवाज पर लगाओ। हर मकाम पर जहां अल्लाह कहता है मेरी इताअत कर वर रसूल को साथ किया है, कहीं ये नहीं कहा जो मेरी इबादत इताअत कर लेगा उसको अल्लाह के रसूल की इताअत करने की जरूरत नहीं है, बल्कि कहा ये वो मैं युते रसूल फकद अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने गोया अल्लाह की इताअत की। सुभान अल्लाह, इसका उलट कुरान ने कहीं नहीं कहा है। बताइए उन मुसलमानों को जो गुमराही का सबक ले रहे हैं, कुरान पढ़ पढ़ के गुमराह कर रहे हैं और गुमराह हो रहे हैं, रसूल की इताअत है ऐन कुरान इबादत ऐन दीन, तो जो रसूल कह रहे हैं उनकी बात सुनो। इसीलिए उस मरकजियत को खत्म करने के लिए दुश्मन ने चाल चली है, और वो आपके सामने लोग आ रहे हैं जो किताब का हवाला देते हैं मगर हिकमत रसूल का हवाला नहीं है। हाय हाय, किताब को समझने के लिए तो अल्लाह ने पहले ही कह दिया था कि किताब को समझने के लिए तो रासिखून फिल इल्म होने की जरूरत है, और जनाब पैगंबर के वसीय मुतलक से जनाब अमीरुल मोमिनीन से गालिब अला कुल्ले गालिब मतलूब कुल्ले तालिब आपसे पूछा गया
कि ये कुरान मजीद में कुछ बातें तो बहुत वजाहत के साथ हैं, उनको हम कहते हैं एब्सोल्यूट्स हैं, वो जो मुहकमात हैं कुरान के वो, और कुछ मुतशाबिहात हैं जिनके कई कई मानी निकलते हैं, लोग अपनी अपनी मर्जी से मतलब निकालते हैं। फरमाया उन मुतशाबिहात को बरकरार रखने का अल्लाह के नजदीक उसकी मशीयत में फकत एक उसकी वजह थी, एक सबब था, और वो सबब ये था कि जब तुम इधर उधर की ठोकरें खाओगे तुम्हें सही जवाब नहीं मिलेगा तो फिर तुम आले मोहम्मद के दरवाजे पे आना। हम आले मोहम्मद बताएंगे कि उन मुतशाबिहात को मुहकमात में कैसे बदला जाए। बताएंगे कि मुतशाबिहात मुहकमात में कैसे बदली जाएंगी। चार चीजों का मैंने जिक्र किया, अब इन चार चीजों के में कहीं भी कोई भी तारीफ पढ़ने वाला मुझे बता दे कि हुकूमत करना, सियासत करना, हुकूमत के लिए लोगों को मारना, तख्त पर बराजमान होना शामिल हो तो फिर हम अहले ईमान कसूरवार होंगे, या इमाम हुसैन को भी आप कसूरवार गर्दानते हैं। इमाम मिनअन हु बहु हुसैन मिन्नी माना मिनल हुसैन के उनवान से भी और उसके अलावा भी अपने किरदार के हर गोशे से रसूल की तासी कर रहे हैं। जब हिदायत के लिए उठे, जब पैगंबर उठे तो मकसद तख्त नहीं था, ताज नहीं था, हिदायत थी, और हिदायत के वह यतलू अलैहिम आयातिही वह युज़क्कीहिम ताकि प्योरिफिकेशन हो जाए। करबला में वो प्योरिफिकेशन हो रही है, हुसैन आयात पढ़ते जा रहे हैं, जिनकी किस्मत में है कि वो सही मानों में साहिब ईमान हो उनका इंतजार आशूर की सुबह तक चल रहा है। कोई एक है ऐसा शख्स जिसने हुसैन का रास्ता रोका था, गोया हक का रास्ता रोका था, मगर उसकी रूह उसका जमीर तिलमिला रहा है, बेचैन है, और वो खोर बन के हुसैन के खेमों में आ जाता है और हुसैन से सनद लेके जाता है, अंत हुर्रुन फिर दुनिया वाला, हाँ तेरी माँ ने तेरा नाम सही लिखा था, तू तो हुर है, हुर्रियत का, फ्रीडम का इतना बड़ा सिंबल, हाँ खुद से लड़ता है, अपने जमीर की लड़ाई लड़ी, आ गया यतलू अलैहो, प्योरिफिकेशन हो गई इन पूरे दिनों में। कभी कभी ऐसा लगता है कि कायनात उस एक शख्स के लिए रुकी हुई थी कि जिसको हिदायत मिलनी है वो हिदायत मिल जाए, और मेरे और आपके लिए कितना बड़ा पैगाम है कि अगर हुर जैसे की माफी हो सकती है, आका हम बड़े गुनहगार होंगे मगर हमसे कभी ये गुस्ताखी तो नहीं हुई कि फरजंदे फातिमा के घोड़े की लगाम को पकड़ ले, हम बहुत गुनहगार होंगे लेकिन ऐसा कभी नहीं किया। अगर हुर की बख्शिश हो सकती है, हुर शहदाए करबला के बुलंद तरीन दराजात पे फायज हो सकता है, वो दराजात जिनके लिए अंबिया तड़पते हैं, जिसके लिए आप और आपका इमाम ज़माना अज्जल अल्लाह ताला फरजहु शरीफ ज़ियारत नाहिया में इरशाद फरमाते हैं कि मेरे माँ बाप कुर्बान हो उस खाक पर जिसमें तुम सो गए। ऐ शहदाए करबला कितना बड़ा दर्जा था तुम्हें। हाँ अज़ीज़ो, शहदाए करबला की बात ले आई हमें उसी मकाम पर कि दीन क्या है, दीन के साथ कितना गहरा रिश्ता है। गोया ये रिश्ता, गहरा रिश्ता कहना सिर्फ जुबान की अलामत है, हकीकत में दीन ही हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीन पनाह अस्त हुसैन, हाँ वही दीन है। और वो बता रहे हैं कि जो नाना ने किया था वो मैं करूंगा, कोई आने वाला बाद में कभी कहेगा कि हुकूमत की खातिर किया तो मेरे नाना ने भी हुकूमत की खातिर ऐलान नहीं किया था। हुकूमत आती है तो आए और नहीं आती तो मेरे बाप ने बताया था कि हुकूमत और सल्तनत मेरी टूटी हुई जूती के बराबर भी नहीं है। अजीजों इसलिए कि जो काम है वो पूरा हो रहा है और वो काम पूरा हो के बता रहा है, वो मोजेजा बता रहा है कि दुनिया कहती है जिसको दुनिया शिकस्त कहती थी उसने हुसैन ने उस शिकस्त के मानी को बदल दिया, जिसको दुनिया फतह कहती थी उसके मानी को हुसैन ने बदल दिया। और युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, जो किताब और हिकमत की तालीम मैदान करबला में उसने दी थी, अल्लाह ने तमाम मकामात आलम में हर एक जगह पर हुसैन के जिक्र को जारी किया कि उस जिक्र के जरिए से किताब और हिकमत की तालीम आगे बढ़ती है और आप और मैं उससे मुस्तफीद होते हैं। अजीजो बस मुझे इतना कहना है, जो लोग इस हकीकत से आशना है, इस बात को समझते हैं, आजकल मुसीबतों की एक बड़ी मंजिल है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में तशरीफ ले गए और वहां शहीद भी हो गए मगर उसके बाद की मंजिल बहुत मुश्किल मंजिल है।
اور جس منزل سے ایام اعظم میں آپ اب گزر رہے ہیں میری بیویاں تاریخی اعتبار سے بازار شام میں لائی جا چکی ہیں, اور بی بی زینب کا وہ خطبہ بھی پڑھا جا چکا ہے بازار شام میں, جہاں پر لوگوں نے, جس کا ایک جملہ میں نے آپ کی خدمت میں پہلے ذکر کیا تھا, اور جناب سید سجاد اس عالم کو یاد کرتے تھے تو کبھی کہتے تھے اقاد و ذلیلن, خدا کی قسم عجیب منظر تھا شام میں, شام کے بازار میں, کہ ہمیں ذلیل کر کے رسول کی آل کو بازاروں میں گھسیٹا گیا, ایسا گھسیٹا جاتا تھا جیسے غلاموں کو بھی کوئی گھسیٹتا نہ ہوگا. اسی لیے جناب سید سجاد, سید الساجدین اور میرے آقا میرے مولا بیمار کربلا, جن کا نام آج شفا کی علامت ہے, جن کو شفا چاہیے, وہ ایسا بیمار جو دسویں محرم کو بیمار ہوا تھا مگر وہ شفا کی علامت ہے پوری امت کے لیے, جس کو شفا چاہیے اس کے ذریعے سے, اس کے وسیلے سے شفا مانگے اللہ سے, اس کو شفا ملتی ہے. عزیزو وہ کہتا ہے ایک منحال آپ کے صحابی ہیں جو بار بار پانی پیش کرتے ہیں پینے کے لیے, اور وہ آپ روتے چلے جاتے ہیں, اور روتے روتے آنکھوں میں سے آنسوؤں میں سے خون ٹپکتا ہے, خون کے ذرے آتے ہیں, اور وہ آنسو, خون والے آنسو پانی کو مزاق کر دیتے ہیں اور وہ گدلا ہو جاتا ہے پانی. آپ پانی پینے کے لیے منگوایا تھا, تین مرتبہ ایسا کیا, پھر منحال سے رہا نہ گیا تو منحال نے ایک مرتبہ کہا یا ابن رسول اللہ, اے رسول کے فرزند, آپ تو صابروں کی اولاد ہیں, آپ اتنا کیوں روتے ہیں, آپ کے ساتھ تو اللہ نے یہ امتحانات آپ ہی کے لیے رکھے تھے. تو آپ نے فرمایا منحال تم نے یہ کہہ کے انصاف نہیں کیا, خدا کی قسم اگر ہمیں شہید کر دیا جاتا, بابا شہید ہو گئے, 72 شہداء شہید ہوئے, ہم سب شہید ہو جاتے, مگر پھر بھی شاید تمہارا امام اتنا گریہ نہ کرتا. مگر اس کے بعد آپ نے تین مرتبہ کہا الشام الشام الشام, ہائے وہ شام کا منظر میں کیسے بھول جاؤں, میرے بابا تو چلے گئے. پھر منحال کو کہتے بابا حسین کو جناب زینب کو ایک مرتبہ خیمے سے باہر نہ دیکھ سکے, جب زینب خیمے سے باہر آئی تھی تو ایک مرتبہ آواز دی تھی, آواز دے کے کہا تھا کہ زینب تیرا خیمے سے باہر آنا حسین کے شہید ہو جانے سے زیادہ المناک ہے. اور اے منحال شام کا بازار تھا, زہرا کی بیٹی تھی, زہرا کی بیٹیاں تھیں, میری بیٹیاں تھیں, چھوٹے چھوٹے بچے تھے, ایک رسی میں 8 گلے تھے یا 12 گلے تھے, روایات کا اختلاف ہے, مگر تکلیف کتنی شدید تھی. اور ایک مرتبہ ایک شخص آگے بڑھا, اس نے کہا یزید یہ جو چھوٹی سی بچی ہے اس کو تو کیوں اتنی اذیت دے رہا ہے, اس کو تو مجھے دے دیتا کہ میں اس کو اپنی کنیز بنا لوں, خدا کی قسم غیرت امام کو جوش آیا. کتنی ملعون برباد و بے غیرت ہو گئی تھی یہ قوم کہ رسول زادی کو قدیس بنانے کے لیے کہہ رہی ہے. ایک مردہ جناب سید سجاد آگے بڑھے, او ملعون تجھے پتا ہے یہ کون ہے, یہ رسول کی نواسی ہے, رسول کے نواسے کی بیٹی ہے, یہ رسول بن زادی ہے, اس کو تو قدیس نہیں بنا سکتا. یہی وہ پریشانیاں, یہی وہ دکھ تھے جنہوں نے جناب عابد بیمار کو جمع سال 23-24 سال کی عمر ہے عزیزوں, جب کربلا کے واقعات کے بعد, بس میری تقریر ختم ہوئی یہیں پر, میں آپ سے دعا, آپ کو دعا دوں گا اور آپ سے دعا لوں گا انشاءاللہ. امام واپس آئے, بس ایک جملہ, امام واپس آئے ہیں نا جب مدینہ, اور جناب ام سلمہ اور جناب ام البنین نے ان کا استقبال کیا ہے, دونوں بیویاں, دونوں آپ کی گرینڈ مدرز ہیں, دونوں کی دونوں آگے بڑھ کے آپ کہتی ہیں کہ سید سجاد کہاں آپ تشریف فرما تھے, اور اتنے بڑھاپا تھا, بال سفید ہو چکے تھے, نقاب تاری تھی, نہ بیٹھ کے اٹھ سکتے تھے نہ اٹھ کے بیٹھ سکتے تھے, پتھر پر بیٹھے ہوئے تھے. بی بی ام البنین آتی ہیں قریبا کے, پوچھتی ہیں میرا سجاد بیٹا کہاں ہے, اے مرد کیا تو بتا سکتا ہے میرا سجاد کہاں ہے. ایک مرتبہ اٹھنے کی کوشش کی, بیمار امام نے پوری طاقت سے اپنے آپ کو اٹھایا, سر جھکا کے کہا ام البنین سجاد کا سلام دے لے, آپ نے اپنے سجاد کو نہیں پہچانا.
جو میں کھلاتی رہی اس کو نہیں پہچان سکی. وہ ملبنین طرف کے کہہ دیے سجاد میں کیسے پہچانتی, بیٹا تو تو جوانی میں بوڑھا ہو گیا. سيعلمون الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. إلهي وسيدي ومولاي بحق محمد وأنت المحمود, بحق علي وأنت الأعلى, وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض, بحق الحسن وأنت المحسن, وبحق الحسين وأنت قديم الإحسان, وبحق تسعة معصومين عليهم السلام. بار الله إن رستي هوي آفوكو پروردگار سوائے غم حسین کے اور کوئی غم نہ دینا. اور اللہ جو بھی جس بھی منزل سے اور مشکل امتحان اور امر مصیبت سے گزارے, ہمیں حسین کے صدقے میں ہماری امتحانوں کو آسان تر فرما دینا, ہماری قوت ایمانی میں اضافہ کر دینا, امام زمانہ کا ظہور فرما, ہمیں ان کی فوج و ظفر موج میں شامل فرما. کہ اللہ جو لوگ یہاں موجود ہیں, جو جو دعائیں اور حاجتیں رکھتے ہیں, تجھے واسطہ جناب سید سجاد کی بیماری کا اور سید الشہداء کی قربانی اور جناب زینب کے پردے کا واسطہ تجھ کو, اور شام کے دربار میں بی بی کے آنے کا واسطہ. اے اللہ تو ان کے اس اضطرار کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بجاہ محمد و آلہ المعصومین. اللہم صل علی محمد. يا حسين تیری
ਲੈ ਗਈ ਅਸੀਂ ਤੋਰੇ ਦਾ
गलियां ने रोंदिया अजी तेरे बल अज बैठा तेरिया गलियां ने रोंदिया मुंह कर दरिया दे पास है मुंह कर दरिया दे पास रो बैठ पौंदिया अजी तेरे बल अज बैठा तेरिया السلام عليك يا أبا عبد الله.